दिवाली पर आसमान को रोशनी से भर देने वाला स्काई शॉट फैक्ट्री में कैसे तैयार होता है, चलिए देखते हैं। दरअसल इसे बनाने की शुरुआत होती है गत्ते के रोल में एक साइड से मिट्टी को ठोक ठोक कर सेट करने से। इसके बाद इसमें बारूद को भरा जाता है, साथ ही कॉपर पाउडर, सोडियम नाइट्रेट और एल्यूमिनियम पाउडर से बनी गोलियां भी डाली जाती हैं, जिनका काम होता है स्काई शॉट को अलग अलग रंग देना। अब इन पर एक पेपर का टुकड़ा डालकर एयर टाइट कर देते हैं और इसके बाद स्काई शॉट के दोनों साइड पेपर लगाकर पैक कर देते हैं। अब इन पर चढ़ाए जाते हैं कलरफुल स्टिकर और स्टिकर छड़ने के बाद इनमें छेद करके बत्ती को लगा दिया जाता है और अब इन तैयार स्काई शॉट को डब्बों में रखकर मार्केट में